क्या आप खांसी और गले में जलन से हो परेशान? मतलब खांसी तो ऐसी है, मतलब आपको ऐसा लग रहा है कि कफ फँसा हुआ है सीने में, बाहर नहीं आ रहा, तो उसके लिए हम लोग काफ़ी अच्छी सिरप एक बात कर रहे हैं जिसका नाम है गिरलेंटस बीएम। इसमें टर्ब्यूटालिन और ब्रोमोहेक्सिन प्रेज़ेंट होता है, जो कि कफ को पतला करके बाहर निकालने में, ईज़िली बाहर निकालने में हेल्प करता है। काफ़ी अच्छा सिरप है। यूज़ेज़ के बारे में बात करें तो ये खाँसी की समस्या, कफ मतलब बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो गया है, वो बाहर नहीं आ पा रहा है, तो उसको निकालने में और गले में जलन जैसी समस्या को राहत देने में हेल्प करता है। कुछ साइड इफेक्ट इसको कर सकता है, जैसे नींद आना, चक्कर आना, उल्टी आना जैसी समस्या हो सकती है। आप अपने डॉक्टर की एडवाइस से इस प्रोडक्ट को यूज़ करिएगा। एमआरपी की बात कर लें तो ₹128 में नज़दीकी दवा घर पे मिल जाएगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, और ऐसा ही कंटेंट देखना चाहते हो तो सब्सक्राइब करें। बाय बाय।